दोस्तों, आज हम देखते हैं किस तरह से वॉशिंग मशीन के जो आवाज़ आ रहा है, इस तरह के आवाज़ को किस तरह से हम ठीक करेंगे। आवाज़ ठीक साथ-साथ कभी-कभी ऐसा होता है कि मशीन ही बंद हो जाता है। जब ये पूरी तरह घूमता है, रोटेट होता है, तो जब स्पिन होता है तो ये बंद हो जाता है। तो आज चलिए ये देखते हैं कैसे इस चीज़ को ठीक किया जा सकता है। अभी सबसे पहले हम लोग इस पल्स्टर को खोलेंगे। उसको खोलने के लिए सबसे पहले ये एक नॉब देख रहे हैं, इसको हटा देते हैं। मैंने पहले खोल के रखा था इसलिए इतना इजी हट गया, वरना स्क्रू ड्राइवर से थोड़ा सा इसमें टाइम लगता है। और इसमें थोड़ा हम क्लीन कर लेंगे। अभी किसी किसी में इसमें स्क्रू होता है और किसी किसी में बोल्ट होता है। मेरे केस में इसमें एक बोल्ट लगा हुआ है, तो हम इस बोल्ट को खोल लेते हैं। स्पैनर से धीरे धीरे करके ये खोल लेते हैं। अगर बहुत ज़्यादा जाम होगा तो थोड़ी सी तकलीफ होगा, लेकिन ये खुल जाता है आराम से। ये देखिए, इसको खोल लिए। अब क्या करेंगे, अब हम इसको निकालना है इस पल्स्टर को। पल्स्टर में क्या होता है कि आपको दोनों तरफ एक साथ उठाना पड़ेगा, एक तरफ से ये नहीं निकलेगा। इसलिए क्या किया, दो स्क्रू ड्राइवर लिए, साइड से फंसा के और फिर इसको उठाते हैं। बहुत जगह क्या होता है, स्क्रू लगा के, तार लगा के कर सकते हैं कि दोनों तरफ से एक साथ उठाएं, तो ये निकल जाएगा। अगर बहुत पुराना हो गया तो हल्का सा ऊपर में हैमरिंग ठोक दीजिएगा तो ये निकल जाएगा। देखिए इसमें कितना गंदगी भरा पड़ा है। इसमें स्पिन का जो मेन रोल है, आप इसको जो स्क्रू को खोल के टाइट कर देंगे तो भी वो स्पिन का आवाज बंद हो जाएगा। लेकिन हम क्या करते हैं, जब इसको हम खोले ही हैं तो थोड़ा क्लीन कर लेते हैं, अच्छी तरह से वॉश कर लेंगे पानी उनी दे के, फिर ब्रश करके, ताकि ये अच्छी तरह साफ हो जाए। तो इसमें हमारे कपड़े में कोई गंदगी भी नहीं रहेगी। ये देखिए, ये साफ हो गया। अब जो पल्स्टर निकाले हैं इसको भी क्लीन करके हम इसको आराम से लगा सकते हैं। देखिए, इसको जस्ट उसके ऊपर रखिए और हल्का सा मूव कर दीजिएगा तो ये उस पर आसानी से बैठ जाएगा। घुमा के थोड़ा देख लीजिएगा स्पिन हो रहा है या नहीं हो रहा है। अब हम क्या करेंगे, बोल्ट को आप ग्रीस लगा सकते हैं। मैं यहाँ मोबिल का यूज किया हूँ, जो बाइक वगैरह मोबिल देते हैं वही मोबिल को मैं डुबा दिया हूँ, ताकि क्योंकि ये पानी में रहने वाली चीज़ है तो रस्ट हो सकता है, इसलिए मोबिल में डुबा देने से थोड़ा रस्ट प्रोटेक्शन हो जाएगा, एंटी रस्ट का काम करेगा। और इस बचे हुए मोबिल को हम उस बोल्ट के अंदर जो जहाँ है उसमें डाल देते, ताकि वहाँ भी रस्ट ना लगे, ताकि अगर दोबारा कभी खोलना पड़े तो आसानी से खुल जाए, वरना अगर रस्ट लग जाए तो ये टूट सकता है। इसलिए मोबिल लगा के मैं इसको बोल्ट को टाइट कर देता हूँ। पहले कुछ देर के लिए हाथ से टाइट करता हूँ, उसके बाद स्पैनर से अच्छी तरह से टाइट कर दूँ। यही मेन चीज़ है। अगर इसको आप सही से टाइट कर दीजिएगा तो वो जो आपके स्पिन के समय जो साउंड आ रहा है, मतलब जब मशीन घूमती है तो जो साउंड आता है और कभी कभी मशीन बंद पड़ जाती है, वो चीज़ नहीं होगी, वो ठीक हो जाएगी। तो चलिए इसको टाइट कर देते हैं, अच्छी तरह से टाइट किए। अब वो कैप जो था उसके ऊपर वो कैप को हम लगा देते हैं। अब लगने के बाद आप चेक कर सकते हैं। अभी देखिए, पहले जो आवाज आ रही थी अब वो आवाज नहीं आ रही है और मशीन बहुत आराम से घूम रहा है। देखिए, आसानी से मूवमेंट हो रहा है और कुछ भी साउंड नहीं आ रहा है। यहाँ देखिए, मैंने बिफोर और आफ्टर का फोटो दिया है। पहले किस तरह से आवाज हो रही थी, अभी स्मूथली ये चल रहा है। तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों कि आज का ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा, और अगर कहीं किसी चीज़ में समझ में ना आए हो तो मुझे मैसेज जरूर कीजिएगा। ओके, धन्यवाद।